यार भैया, मैं पीके गोट फार्म अजमेर से आज आपके लिए लाया हूँ कटिंग का माल। ये 50 बकरों का कटिंग का लोट है। किसी भी भाई को अगर कटिंग के माल चाहिए तो नीचे नंबर पर कांटेक्ट कर सकता है। इनकी स्टार्टिंग रेट है 230 रुपये केजी से स्टार्टिंग रेट है और इनका वज़न वेट है 30 से 35 केजी, 40 केजी, 25 केजी इनकी वज़न वेट है। अगर किसी भी भाई को चाहिए तो कांटेक्ट करें और मेरा एड्रेस है अजमेर राजस्थान। किसी भी भाई को चाहिए तो कांटेक्ट कर सकता है। धन्यवाद।